जनरल प्रीति डॉक्टर आर्थो और प्रीति सपना और रूप जैसे बहुत सारे ब्रांड्स हैं उन्होंने प्लीज एंड तालियां दी तालियां वाह वेरी गुड फैंटास्टिक दादा बहुत आलू तालियां जी तालियां Hi, good evening everyone. Thank you very much for coming here. इतना traffic है यहाँ, so I really appreciate आप लोग सब आए. क्योंकि हम सुबह 8 बजे आए थे, हमको तो I think 2 hours लगे. I don't know how long it took you all. But I'm really happy to be associated with ROOP Mantra. It's a product, of course, ये एक आयुर्वेदिक product है, but it has won a lot of awards internationally in India. It's a very quality product, and I'm very excited to be associated with it. तो आप भी try कीजिए. Thank you. Many years ago, I should look in the center. Okay. Yeah, I was saying was many years ago, as a teenager, I saw you. You know, you created a sensation with the curve hat, and it's like once again, many years later, you are coming, coming back to limelight. You know, with a new advertisement, this ROOP Mantra, and I can say that you know it's never been a more cliched question, but it's so valid today. Like what? What is the ROOP Mantra? Is the secret of PC Zinta ROOP Mantra? What is the secret of my ROOP Mantra? Well, I use good products, I eat healthy, I'm happy, and I think as long as you're a happy and a positive person, life is always great, and of course I get associated and use good products. And can you just talk about the memories of your first work ad, you know, it was such a rage. Well, जो सबसे पहली पर्क एड जो मैंने की थी माय फ्रेंड सोनाल जबराल ही इज वेरी सीनियर नाउ इन द एडवर्टाइजिंग वर्ल्ड बट उन्होंने ये एड लिखी थी सो ही कॉल्ड मी अप एंड ही सेड लिसन आई हैव रिटन दिस एड फॉर अ कमर्शियल फॉर पर्क एंड यू वर माय इंस्पिरेशन बिकॉज आई थॉट ऑफ यू व्हेन आई रोट इट एंड आई रियली वांट यू टू कम एंड audition for it and I said no girls from good families don't do all kinds of things like this and he's like no it's a very simple and a decent thing just come for it and finally I went for the audition and I thought that I was this one amazing person they were going to audition only to find out there were 500 girls in the line I was the 501st girl but it was amazing I mean I waited all day it was I think at famous studios I was the last one to audition for it and by then I'd eaten so much food they used to have all that missile power and everything so I ate so much and then they asked me to eat that chocolate and I said I can't eat this chocolate so they said they look really happy so I looked really happy eating it and that was it and I think that was a big turning point in my life. Maybe do you think like looking at the Indian ad market today you know maybe in the 90s it was very difficult you know especially for actresses you know once they crossed a particular age limit you know they were not in the 90s they were not taken seriously by the act world so what do you have to say about this change you know that now increasingly we are getting to see divas from the 90s you know come back not just on the films but they are also being moved by advertisers I think that's a very 90s question you've asked me it's a very outdated question so all I can say is that advertisers or whatever go with the flow as how things are and I don't think there's any per se or rule per se as to how you are who suits whatever market those are the kinds of ads you end up doing so I don't see myself today doing a bubbly perky ad which was like a teenager ad or something but I think everybody has a different time and a different space in their lives and that's how you move with it and that's how life happens if that makes sense Well, I do believe that the more organic, the more Ayurvedic products you use, they are better for your skin. And I think for us, India has some amazing products that we don't even look at them because we are always running out of, after products which are from the Western world or, you know, from outside.
So it's nice to actually be associated with a product which is absolutely desi, which is absolutely pure. I think a bit like me, I would like to believe. Preeti, personal life ki baat nahi mat kijiye. Abhi professional life ki baat kijiye, please. जी हाँ, रूप मंत्र ही है अभी तो मेरा मंत्र. आप शाहरुख खान की अच्छी दोस्त है, अभी कल जो ट्रेन का हादसा हुआ, एक आदमी की मौत हो गई. प्लीज डोंट आस्क मी एनी क्वेश्चंस लाइक दिस गाइस, आई रियली अप्रिशिएट, वी आर हियर फॉर अ पर्टिकुलर रीजन एंड प्लीज. कमल हसन ने सपोर्ट किया शाहरुख का, उनका कहना मेरे को बिल्कुल नहीं पता आप क्या बात कर रहे हैं, तो अगर मुझे पता ही नहीं है तो मैं कॉमेंट नहीं दे सकती, इट्स नॉट फेयर. और पूछिए, आर यू द ओनली वन लेफ्ट फॉर क्वेश्चंस, और कोई नहीं है? मैंने बोल दिया रूप मंत्र है. मेरे रूप का मंत्र है रूप मंत्र. हैप्पी गाइस, चीजी क्वेश्चंस मत पूछे, थोड़ा आई वुड लाइक सम लिटिल आईक्यू लेवल क्वेश्चंस. वेल, दिस इज अ ट्रस्टेड ब्रांड. इस अगर ये ट्रस्टेड ब्रांड नहीं होता तो इट वुड हैव नेवर गॉट इतने सारे अवार्ड्स अपने देश में, बाहर के देशों में. तो ट्रस्टेड ब्रांड्स की कैटेगरी में आता है. सो ऑब्वियसली सब चाहते हैं कि वो अच्छे क्वालिटी प्रोडक्ट्स के साथ एसोसिएट हो. सो अपनी तरफ से तो कोशिश रहती है कि अच्छे ही प्रोडक्ट्स के साथ एसोसिएट हो. आगे फिर यू नो, आज तक तो ऐसा नहीं हुआ है कि कोई बैड प्रोडक्ट के साथ एसोसिएशन हुई है. एंड अगर आप रूप मंत्र को देखो एज अ प्रोडक्ट, इट इज़ अ वेरी गुड टॉप क्वालिटी प्रोडक्ट. एंड इट इज़ अगेन एज आई से आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, सो केमिकल्स नहीं है, विच इज़ वेरी गुड. इफ यू वॉन्ट मी टू आंसर इन हिंदी, यू शुड आस्क मी इन हिंदी प्लीज. एनीबडी एल्स? अच्छा, आई थॉट हिंदी. अच्छा, या हिंदी के कितने चैनल है? सब हिंदी के हैं. अच्छा, तो फिर आई कैन वर्क लाइक दैट, आई एम नॉट अ कंप्यूटर. एनीबडी एल्स? कम ऑन, ऐसे कोशिश करता हूं. हां जी, कीजिए, आप हिंदुस्तानी है. अपनी करियर का हम देखते हैं, आपने शुरुआत की एक अभिनेत्री के, फिर एक पल आया कि यू हैड सेवरल हिट्स, देन यू टुक अ ब्रेक एंड यू वेंट टुवर्ड्स अ क्रिकेट की तरफ गई. तो आपके करियर को देखिए, मतलब एक ख्याल आता है मन में, जैसे कि जो एक मिडिल क्लास हम अक्सर देखते हैं लोगों को, कि मतलब जब वो अपने टीन्स में रहते हैं तो एक उनके पैशन रहता है, वो उसको थोड़े टाइम तक परस्यू करते हैं, बट बाद में एक स्टेबिलिटी के लिए वो कुछ और करियर चूज कर लेते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, ऐसा. तो कुछ मतलब क्या क्रिकेट में भी आपको इस टाइप की प्रोफेशनल स्टेबिलिटी मिली? जी, मेरे को प्रोफेशनल स्टेबिलिटी विद माई फर्स्ट फिल्म मिली थी. सो आई थिंक इट्स, यू कैन नॉट कंपार्टमेंटलाइज मी, और आप मुझे एक बॉक्स के अंदर नहीं डाल के बोल सकते कि आप ऐसे हो. प्रोफेशनल स्टेबिलिटी बिगिनिंग से मेरे साथ रही है, और एट द सेम टाइम मैं हमेशा जो भी मुझे कुछ करना है, अलग अलग चीज़ें करनी है, मैंने उसको फॉलो किया है. तो फिल्म्स विल ऑलवेज बी माय फर्स्ट लव. लेकिन हाँ, मैं कुछ अलग करना चाहती थी, बिजनेस हमेशा करना चाहती, तो अब बिजनेस भी कर रही हूँ. लेकिन अभी मेरी फिल्म आ रही है भैया जी सुपर हिट, जो कि अभी कम्प्लीट हो गई है. कुछ वक्त लगा उसे कम्प्लीट होने में, लेकिन बहुत अच्छी शेप आउट हुई है. तो अभी आप उसके प्रोमोज देखेंगे. So I'll be back doing something totally crazy after a very very long time, but उसके लिए मैं काफी excited हूँ. एक देखिए प्रीति जी, एक हर वुमेन की रोल मॉडल है, जो हमने जब स्टडी किया तो प्रीति जी का क्रेडिबल फेस है. इनके पास रूप भी और सक्सेस का मंत्र भी है. ये ब्यूटी और ब्रेन का एक राइट कॉम्बिनेशन है. वी आर ग्लैड कि आज रूप मंत्रा का आपने एंडोर्समेंट लिया है. थैंक यू सो मच. तो आपने बिल्कुल डॉक्टर जैसी सेफ बात की है. ओके, वेयर इज द गर्ल इन द ब्लू, व्हाट हैपेंड? मैं ये पूछ रही थी कि कितना आपने मिस किया, क्योंकि आपको तो लोगों ने बहुत मिस किया, आप कम पार्टीज में जाती हैं, लोग आपको नहीं देख पाते जो आपके
Well, मैंने सोचा था at one point कि अब मैं business में जा रही हूँ तो I want to be taken seriously as a business person. इसलिए मैंने मुझे बहुत फिल्में offer हुई थी पर मैंने की नहीं. And I was busy, I think, for a couple of years. And फिर finally मेरे को एक दिन तीन मेरे famous directors, मेरे बहुत मेरे favorite directors तीन आके मेरे साथ बैठे और उन्होंने कहा प्रीति this is not where you should do more films. फिर मैंने भैया जी सुपर हिट साइन की बिकॉज वो बहुत ही एक क्रेजी रोल है एंड आई थॉट ओके आई शुड डू इट. और जब सेट पे थी आई रियलाइज आई एक्चुअली डिड मिस मूवीज. सो आई थिंक आई विल डू डेफिनेटली एटलीस्ट वन फिल्म अ ईयर और टू फिल्म्स अ ईयर बट आई विल डेफिनेटली डू फिल्म. हाँ आपकी मुझे क्वेश्चन ही नहीं सुनाई दे रहा सॉरी. वैसे यू नो मैंने दुनिया में बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की है लेकिन इंडियन प्रेस कॉन्फ्रेंस इतनी अनोखे सवाल पूछते हैं आप लोग. सीरियसली अभी आपकी शादी हो रही है और मैं आपकी वाइफ को पूछूं आपका बॉयफ्रेंड कौन सा है दूसरा आपको आपको पसंद आएगा ऐसे. सीरियसली यू नो ऑनेस्टली जरा मौके को भी देख के आप वो सवाल पूछिए. कोई कोई सवाल होता है कि जिसका जवाब देना मुश्किल हो जाता है. आई एम हियर फॉर नो एक्चुअली आई हैवंट यूज्ड इट बट आई विल यूज इट नाउ. ठीक है इज देयर एनीथिंग एल्स और कोई अद्भुत अनोखे वियर्ड. वो मैं अभी आपको बना के प्लान एक टेलीग्राम भेज दूंगी क्योंकि नेक्स्ट ट्यूसडे का प्लान पूछिए. वेल आई डोंट नो व्हाट माय एक्सपेक्टेशंस आर बट आई एम होपिंग इट विल बी अ जेंडर सेंसिटिव बजट. देयर विल बी समथिंग फॉर वुमेन स्पेशली इन द रूरल एरियाज. आई एम होपिंग I mean, there are lots of things I want to say, but I think let's just wait and watch. But definitely a gender-sensitive budget because I've worked in a lot of rural areas, done lots of works with separate different NGOs and stuff. And वहाँ हमने ये देखा है कि women in general have very little facilities towards money for banking, for starting new businesses. Instead, women in general हमेशा बोलती है कि मेरे पति से बात कर लो और मेरे भाई से बात कर लो. सो वी आर होपिंग देयर बी सम पॉजिटिविटी फॉर देम वेयर दे कैन बी इंडिपेंडेंट एंड हैव एक्सेस टू मनी विदाउट देयर फैमिली बीइंग इन्वॉल्व. देखिए मेरे साथ तो डॉक्टर बैठे हैं तो जब जब कोई बीमारी होती है और उसे फिक्स करना होता है तो थोड़ा ऑपरेशन तो करना ही पड़ता है तो तकलीफ तो होती है. और हाँ मैं उसी आई थिंक उसी हफ्ते इंडिया आई थी और मेरा सेलफोन गुम हो गया था. सेलफोन नहीं खरीद पाई मैं क्योंकि वो चेक नहीं ले रहे थे और कैश था नहीं. वो पुराना कैश लेने को तैयार ही नहीं थे तो मैं 6 दिन विदाउट सेलफोन रही. तो बट आई एम वेरी हैप्पी कि आपको एक एग्जांपल देती हूँ मैं. मैंने एक बार एक एक्टर के साथ काम किया था नाम मत पूछिए. तो एक डायरेक्टर ने एक शॉट के वक्त बोला था एक्टर को कि यार तू अच्छा कर तू बुरा कर तू कुछ तो कर कि मैं तुम्हें डायरेक्ट कर सकूँ. सो आई थिंक इट्स रियली नाइस व्हाट आर गवर्नमेंट इज़ डूइंग कि दे आर मेकिंग एन एफर्ट और ये एफर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रॉम स्वच्छ भारत टू डीमोनेटाइजेशन. तो उसका असर कैसा होता है वो बाद में पता चलेगा पर द गुड पार्ट इज कि वो एफर्ट तो कर रहे हैं कि टू मेक इंडिया अ बेटर प्लेस एंड इन द लॉन्ग रन दिस विल बी वेरी पॉजिटिव फॉर द कंट्री. अब इससे पहले कि ये घर तोड़ दें आई डोंट नो फिल्म इंडस्ट्री के बजट से क्या उम्मीद है बट आई रियली होप पायरेसी इज अ क्राइम क्योंकि पायरेसी जितने लोगों के पेट पे लात लगती है पायरेसी की वजह से दैट्स अ बिग प्रॉब्लम. So I hope there's something that can be done for piracy. Otherwise, film industry ko better subsidies mile. Certain films can be tax-free in certain places. Makes a big difference. That's all. आप तो मुझसे ऐसे सवाल पूछ रहे हो जैसे पूरी finance ministry मेरे सामने बैठी है और मैं उनको बोल रही हूँ. All right. Thank you very much. All right. Thank you. अच्छा द स्टिल फोटोग्राफर से सेइंग थैंक यू. हाँ जाओ प्लीज आप. देखिए बजट से उम्मीदें क्या हैं या डर क्या है दोनों अलग अलग क्वेश्चन हैं.
उम्मीदें तो देखिए यही हैं कि जो कॉमन मैन है, जो कॉमन पर्सन है, उसके लिए जैसे ये गवर्नमेंट बड़ी सिंसेरिटी से आगे काम करना चाह रही है, तो हम ये चाहते हैं कि इसको सपोर्ट किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा कॉमन लोगों तक जो स्कीम्स गवर्नमेंट ला रही है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उनका बेनिफिट पहुँचे और ऐसी कुछ नई चीज़ें और इंट्रोड्यूस हों जिससे कॉमन पर्सन को, कॉमन मैन को फ़ायदा मिल सके। हाँ जी, देखिए फर्स्ट टाइम हर इंसान बैंक अकाउंट खोल रहा है। आपको पता है ये जो जनधन अकाउंट है, पहले लोग अकाउंट्स नहीं खोलते थे, तो फर्स्ट टाइम इतने सारे बैंक अकाउंट्स खुल रहे हैं। सो ये आपको इमीडिएटली तो थोड़ी शायद लोगों को तकलीफ हुई है, पर लॉन्ग रन में आई थिंक इट इज़ अ वेरी वेरी पॉजिटिव स्टेप एंड वी ऑल शुड सपोर्ट इट। प्रीति, 26 जनवरी है, अगर आप एक प्लीज विश कर दें हमारे। हियर इज विशिंग एवरीबॉडी अ वेरी वेरी एंड अ सेफ रिपब्लिक डे। यस, माय बर्थडे इज कमिंग अप, थैंक यू वेरी मच। प्रीति मैम, ओके, अरे दादा खाली हो ना, मार घूम जाओ जाओ। प्रीति जी लेफ्ट फ्रॉम गेस्ट हाउस के सेंटर में। प्रीति मैम यार, सेंटर प्रीति मैम सामने। एक्सक्यूज मी, प्रीति जी यहां पर सेंटर, फोटो भी सेंटर। प्रीति जी लेफ्ट में, प्रीति जी प्लीज। अरे यार आओ, मैम मैम मैम।